नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ हैं आयुष जी। जी सर, क्या परेशानी थी आपको? सर मेरे लोअर बैक में पेन था और मेरे हाँ। राइट लेग पे थोड़ा हैवी वेटेड लगता था। ठीक है, कब से और था ये? सर ऑलमोस्ट मेरे को 2 साल हो चुके 2 साल से हो रहा था। और क्या क्या परेशानी आपको आ रही थी? सर जैसे मैं सिटिंग में बैठता था या फिर कार ड्राइव करता था तो मेरे बैक में पेन आता था। हाँ। और राइट वाले लेग में थोड़ा चलने में मतलब थोड़ा डिसबैलेंस सा लगता था, तो थोड़ा वेटेड सा लगता था मतलब के इधर। ठीक है। इसके लिए आपने क्या इलाज लिया? 2 साल से आपको परेशानी थी तो क्या इलाज लिया इसमें? मैंने 2-4 बार फिजियोथेरेपी कराई है, एक बार इंदौर में भी कराई है, एक बार हाँ। भोपाल में भी कराई थी कुछ टाइम के लिए। ठीक है। बट मेरे को इतना रिलीफ नहीं मिल रहा था। ठीक है। अभी आपके पास कराने के बाद मेरा पॉस्चर थोड़ा अच्छे से करेक्ट हो गया है। हाँ। अभी मतलब स्टैंड करता हूँ तो मेरे को कोई ऐसा डिसबैलेंस या इशू नहीं बैलेंस रहता। नहीं आता है। ठीक है। आपको यहाँ पर मीन्स पता कैसे चला था यहाँ का? एक्चुअली मैंने ऑनलाइन देखा था इंदौर में, मैं जब क्लिनिक्स देख रहा था। हाँ। फिर आपके वीडियोस भी थे थोड़े, हाँ। यूट्यूब पे भी वीडियोस देखे मैंने, इंस्टाग्राम और उधर पर भी देखे। हाँ। तो उसके बाद मुझे पता चला, तो पहले मैं इंदौर में एक जगह गया, मेरा डिस्टेंस था थोड़ा तो उधर नहीं जा पाया। फिर आपके पास आया तो मैंने आपका मतलब पूरा मशीन्स वगैरह आपने पूरा एक्सप्लेन किया, पूरा डायग्नोस किया। उसके बाद मतलब जो ट्रीटमेंट आपने ठीक है। प्लान बताया उसके हाँ। बाद। ठीक है, तो अब आपकी जो भी परेशानी आती थी वो सब अच्छे से आप कर पा रहे हो सारे काम? हाँ ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मतलब सारे। मेरे को किसी चीज़ में इशू नहीं है। ठीक है। अब आपका कैसा लगा आपको ट्रीटमेंट यहाँ का? इधर का ट्रीटमेंट बहुत बेस्ट है। इवन इधर पे मशीन्स, एडवांस मशीन्स हैं। और सर मतलब पूरा डायग्नोस पहले करते हैं, उसके बाद ही ट्रीटमेंट प्लान अकॉर्डिंगली होता है। ठीक है। चलो अब आपकी एक्टिविटीज़ देखते हैं और फिर पॉस्चर देखेंगे। ओके, तो आइए खड़े होइए। पहले आप आगे झुकेंगे, फिर पालती बनाएंगे, सारी चीज़ें आप करें। ठीक है। हाँ, पालती बनाइए। हाँ हाँ हाँ, पूरा नीचे नीचे बैठ जाओ। यस। ठीक है। अब आप इंडियन टॉयलेट में बैठते हैं वैसे बैठिए। और ये सब चीज़ें अब आपकी चालू हैं? कब से कर रहे हैं आप ये सारी चीज़ें? ऑलमोस्ट मेरा ट्रीटमेंट के लिए ऑलमोस्ट 2 मंथ हो गए, हाँ। लेकिन लास्ट 15-20 डेज से आपने मेरे को। सारी चीज़ें चालू कर दी हैं। ठीक है। संतुष्ट हैं आप ट्रीटमेंट से? हाँ। थैंक यू।